राहुल एक छोटे से गांव में रहता था। एक रात वह अकेला घर पर था। बारिश तेज हो रही थी और बिजली भी चली गई थी। आधी रात को दरवाजे पर खटखटाहट हुई। कौन है? राहुल ने डरते हुए पूछा, लेकिन कोई जवाब नहीं आया। फिर से खटखटाहट, अब ज्यादा तेज। राहुल ने झांक कर देखा, कोई नहीं था। उसने दरवाजा खोला, बाहर झपाट अंधेरा और बारिश। डर के मारे वो वापस अंदर आया और दरवाजा बंद कर दिया। जैसे ही वह पलटा, उसे लगा कोई उसके पीछे खड़ा है, लेकिन पीछे कुछ नहीं था। वह कमरे में जाकर सोने की कोशिश करने लगा। तभी उसके कान के पास किसी ने धीरे से फुसफुसाया, मैं अंदर आ चुका हूँ। अगली सुबह राहुल का कोई पता नहीं चला। घर का दरवाजा खुला था और फर्श पर सिर्फ एक गीले पैरों का निशान था।